ओके नो नो गुड मॉर्निंग गाइस। देखो देखो भाई, देखो कितने खिलौने हमारे पास पड़े हुए हैं। ओ भाई देखो, नो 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 नो, देखो वहां भी हैं और उस मिट्टी के ऊपर वहां भी रखे हैं। देखो गाइस, नो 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 नो। ओके, तो वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे। देखो गाइस, नो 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 नो, कितने खिलौने हैं। ओके, तो वीडियो आओ दिखाते हैं, आज सबको एक एक करके कलेक्ट करेंगे गाइस। देखो नो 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 नो, देखो कितनी अच्छी कार है, ग्रीन ग्रीन। ओहो भाई देखो, सॉरी देखो इसके पहिए कितने बड़े बड़े हैं। चलो इन सबको आज यहाँ पे कलेक्ट करेंगे, एक पास रखेंगे गाइस। ओ भाई देखो, ये रही हमारी कॉक गन, कितनी बढ़िया है। इसमें तो दो मुर्गे खाने खा रहे हैं, कॉक हैं देखो, कुम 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 पुम पुम। चलो ओके, यहाँ पे रख दो, ऐसे डिस्टर्ब नहीं करते हैं किसी को। और दिखाते हैं, ये देखो भाई पड़ी हुई है नीचे, चलो इसकी मदद करते हैं, इसको सीधा करते हैं। ओके देखो कितनी बढ़िया है हमारी बैलगाड़ी, ये तो बैल है। और इसके देखो, ये देखो घंटी लगी हुई है, ये टिन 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 की आवाज़ करती है। देखो इसके पहिए चल रहे हैं। चलो इसको भी यहाँ पे रखते हैं और दिखाते हैं, ये रही हमारी साइकिल। वाह कितनी बढ़िया, इसमें तो लाइट भी लगी हुई है देखो। चलो इस वाली साइकिल को लाते हैं यहाँ से, झों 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 झों, नो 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 नो, गिर गई भाई। इसे भी उठाते हैं, यहाँ पे लाके खड़ी करते हैं और दिखाते हैं तुमको, ये रहा डंपर। ओ भाई देखो, ये डंपर में चलो एक दो सामान तब तक कर लेते हैं, हाँ नहीं तो हमें ज़्यादा ढोना पड़ेगा। चलो इस डंपर में इस वाले स्कूटी को लाके इसमें रख लेते हैं ऐसे। और ये रहा हमारा ढोलक मास्टर, इसको भी लाके इसी में डंपर में रख लेते हैं। और इस डंपर को ले चलते हैं बैक गेम में। टाउ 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 टाउ। देखो यहाँ पे इतने हमारे खिलौने कलेक्ट कर लिए। और दिखाते हैं, ये रही हमारी एम्बुलेंस गाइस। देखो बहुत मजा आने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। देखो एम्बुलेंस भाई जा रही, रुक जाओ भाई, रुक जाओ रुक जाओ। ओ भाई नहीं भाग जाओ यार, तुम तो भाग जाते हो अपने आप। चलो इसको भी लाते हैं और दिखाते हैं, ये रहा बंदर मामा। ये तो साला बहुत शरारती है, देखो देखो भाई देखो इसके इसके देखो भाई, ये देखो कितना शरारती है भाई। बहुत मजा आने वाला है वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। नो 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 नो, देखो बंदर मामा को, देखो ये बहुत शरारती है। चलो इसको रखते हैं यहाँ पे, गिर गया भाई। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं ऐसे। और दिखाते हैं तुमको, ये रहा हमारा ढोलक मास्टर, ये तो पड़ा हुआ है। चलो इसको सीधा करते हैं, देखो बजाने लगा अपने आप, ये बहुत काबिल है। चलो इसको भी यहाँ पे रखते हैं देखो। और ये रहे हमारे पैरेट, वाह पैरेट कितना अच्छा है, ग्रीन ग्रीन। देखो ये बजता भी है, ओहो पुम पुम करता है, ओहो पुम। ओ वाह वाह, ये देखो मैं लगी, इसमें लगी सीटियाँ, यही बजती हैं गाइस। नो नो देखो बहुत मजा आने वाला है, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। इसको यहाँ पे रखते हैं और दिखाते हैं, ये रहे दो हमारे एरोप्लेन्स। वाह कितने अच्छे हैं। चलो आज दोनों को एक साथ चलाएंगे, पम पम बम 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 बम। एक इधर जा रहा है, उधर जा रहा है भाई, देखो नो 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 नो, देखो वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ओके यहाँ पे रखते हैं, वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करना है। ओके चलो इस वाले ट्रैक्टर को लाते हैं, बम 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 बम। देखो ये है सिद्धू से वाला, कह रहा हम बहुत तेज ट्रैक्टर उड़वाते हैं भाई, वो पम पम कराते हैं, पम बहुत करवाते हैं। देखो ये है चढ़ने वाला, इस पे चढ़ेंगे, फिर इस पे, फिर इस पे, फिर इस पे, फिर हम अपनी गद्दी पे पहुंच जाएंगे। ओके गाइस देखो यहाँ पे रखते हैं, देखो यहाँ पे इतने खिलौने हो गए। और इस वाले पैरेट को भी लाते हैं, यहीं पे कलेक्ट कराते हैं एक पास में। और देखो भाई देखो देखो देखो, ये रहा हमारा ट्रक। ओ भाई कितना खूबसूरत है, कितना बड़ा है, बिल्कुल नया ट्रक है, आज ही लाए हैं। ओके तो इसको लाते हैं यहाँ पे, इसमें देखते हैं, इसमें ठोकर मारते हैं। देखो डुन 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 डुन, एम्बुलेंस को लिया जा रहा है भाई, देखो नहीं नहीं ये नहीं करना है। ओके और दिखाते हैं तुमको, ये रही हमारी चेयर। वो भाई ये तो हमारी चेयर है, इस पे हम बैठते हैं रात में। इसको यहाँ पे रखते हैं अपने वाले ट्रक में, और इस ट्रक से ले चलेंगे टुम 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 करके। ओ भाई देखो, ये देखो गिर गया। चलो इसको फिर से सीधा करते हैं और इसको भी सीधा कर देते हैं। ये देखो ये हमारी कार कितनी बढ़िया है। ओ देखो कितनी आवाज़ कर रही है, देखो ये देखो, कह रही हम बहुत तेज भगाते हैं, इसकी आवाज़ तो बहुत हो रही भाई। ये देखो पहिए भी बहुत अच्छे लगे हैं इसमें। चलो इसको यहाँ पे रखते हैं और दिखाते हैं तुमको, ये रही हमारी बस। भाई देखो यहाँ पे ऑटो तो दो दो खड़े, नहीं नहीं सॉरी, एक और ऑटो है, तीन ऑटो हैं और एक जू वाली कार है। चलो इन सब कार्स को इस वाले ट्रक में कलेक्ट करते हैं। भाई देखो इस कुर्सी के ऊपर एक ऑटो को रख देते हैं, देखो ये रहे। चलो इनको ले चलते हैं बैक गियर में, टुम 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 टुम, निकल जाओ भाई बाहर। देखो जा रहे हैं, इस ट्रक में कितना सामान ओवरलोड लदा हुआ है भाई। देखो ट्रक में ऑटो गिरने वाला है, ये गिर गया भाई। ओके तो इसको सुधार के रखते हैं यहाँ पे ऐसे, फंस गया अब नहीं गिरेगा। ओके तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ओके धन्यवाद।